सब्सक्राइब करें घर गृहस्थी चैनल को, ये बिल्कुल फ्री है और बेल बटन पर क्लिक करें मेरी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल घर गृहस्थी। मैं हूं आपकी दोस्त स्मृति। आज हम बात करने वाले हैं जुकाम के घरेलू इलाज के बारे में। यूं तो जुकाम बहुत ही सामान्य समस्या है, लेकिन इससे काफी तकलीफ होती है और दवाइयां लेने पर कई बार ये जकड़ जाता है, जिससे कि बाद में और ज्यादा भयानक तकलीफ होती है। तो आपको जब भी सर्दी या जुकाम हो, आप घरेलू नुस्खे अपनाएं। इनसे बहुत आसानी से ठीक भी हो जाएगा और आप दवाइयों के दुष्प्रभाव से भी बच जाएंगे। तो चलिए सुनते हैं क्या है ये नुस्खे। सबसे पहला नुस्खा है दूध और हल्दी। आप 1 कप गर्म दूध में या 1 कप गर्म पानी में 1 चम्मच हल्दी का घोल लें और इसे कुछ देर उबाल लें। इसको गरम गरम करके आप पिएं। इसे आप दिन में 2 बार ले सकते हैं। रात को सोते समय जरूर इसको पीकर सोएं। बहुत ही जल्दी आपको जुकाम और सर्दी में आराम मिल जाएगा। दूसरा उपाय है अदरक की चाय। अदरक की चाय के कई फायदे हैं, साथ ही साथ ये बड़ी स्वादिष्ट भी लगती है, पर हम यहाँ पर चाय पत्ती वाली चाय की बात नहीं कर रहे हैं। आपको क्या करना है, आपको 1 कप गर्म पानी या दूध में कुछ अदरक के टुकड़े डालकर अच्छे तरीके से उबाल लेने हैं और उबालने के बाद इसको छान लीजिए। जब ये हल्का गुनगुना रह जाए तब आप इसको गरम गरम ही पी लीजिए और यह भी आप दिन में 2 से 3 बार पी सकते हैं। नींबू और शहद। यूं तो आप वजन घटाने के लिए सुबह गुनगुने पानी में खाली पेट नींबू और शहद पीते होंगे। जुकाम में भी ये बहुत ही कारगर है। आपको उसी तरीके से 1 गिलास पानी में 2 चम्मच शहद और 1 चम्मच नींबू के रस का मिलाना है और गरम गरम दिन में 2-3 बार पीना है। आपको लग रहा होगा कि नींबू हमें ठंडक देगा, नहीं दोस्तों, ये आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाता है, तो जुकाम में जल्दी आराम मिलने में आपकी हेल्प करता है। तो आप इस उपाय को भी अपना सकते हैं। लहसुन। लहसुन सर्दी जुकाम से लड़ने में काफी मददगार है। इसमें एलिसिन नामक केमिकल होता है जो कि एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल और एंटी फंगल होता है। आप लहसुन की 5 कलियों को घी में भूनकर खाएं। ऐसा दिन में 1 से 2 बार करने पर ही जुकाम में काफी राहत मिल जाती है। ये किसी भी तरह के इन्फेक्शन को बहुत जल्दी दूर करने में हेल्प करता है। अगला उपाय है तुलसी पत्ता और अदरक। तुलसी और अदरक को सर्दी जुकाम के लिए रामबाण माना जाता है। इसके सेवन से तुरंत राहत मिलती है। 1 कप गर्म पानी में तुलसी की 5-7 पत्तियां लें, उसमें अदरक के कुछ टुकड़े डालें और कुछ देर तक उबलने दें। एक काढ़ा जैसा आपके पास तैयार हो जाएगा। जब पानी आधा रह जाए तो आप इसे छानें और धीरे धीरे पी लें। ये नुस्खा बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी पर बहुत ही असरदार है। तो दोस्तों, आप इन उपायों को अपनाइए और अपने सर्दी जुकाम को बहुत ही आसानी से आप भगा सकते हैं दूर।